चलो बच्चों, मिलते हैं हमारे प्यारे पालतू जानवरों से। ये है बच्चों कुत्ता, इसे इंग्लिश में डॉग कहते हैं। ये बहुत वफादार होता है और घर की रखवाली करता है। ये है बच्चों बिल्ली, इसे इंग्लिश में कैट कहते हैं। ये दूध पीना पसंद करती है और म्याऊं म्याऊं करती है। ये है बच्चों खरगोश, इसे इंग्लिश में रैबिट कहते हैं। ये गाजर खाना पसंद करता है और बहुत तेज दौड़ता है। ये है बच्चों तोता, इसे इंग्लिश में पैरट कहते हैं। ये हरा होता है और बातें भी करता है। ये मिर्ची खाना पसंद करता है। ये है बच्चों मछली, इसे इंग्लिश में फिश कहते हैं। ये पानी में तैरती है और बहुत रंग बिरंगी होती है। यह है बच्चों गाय, इसे इंग्लिश में काऊ कहते हैं। ये हमें दूध देती है और बहुत शांत और सीधी होती है। यह है बच्चों भैंस, इसे इंग्लिश में बफलो कहते हैं। यह काले रंग की बड़ी होती है और खूब सारा दूध देती है। यह है बच्चों बकरी, इसे इंग्लिश में गोट कहते हैं। यह पहाड़ों पर चढ़ने में माहिर होती है और मेन आवाज करती है। यह है बच्चों भेड़, इसे इंग्लिश में शीप कहते हैं। यह सफेद ऊन वाली होती है और ठंडी जगहों पर पाई जाती है। यह है बच्चों घोड़ा, इसे इंग्लिश में हॉर्स कहते हैं। यह तेज दौड़ने वाला जानवर होता है और सवारी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यह है बच्चों कछुआ, इसे इंग्लिश में टर्टल कहते हैं। ये धीरे चलता है और पानी में रहना पसंद करता है। ये है बच्चों हमस्टर, इसे इंग्लिश में हैमस्टर कहते हैं। ये छोटा और गोल मटोल होता है और अपने गालों में खाना भर लेता है। ये है बच्चों कबूतर, इसे इंग्लिश में पिजन कहते हैं। यह उड़ता है और घर लौट आता है। यह गुटर गूं करता है। ये है बच्चों मैना, इसे इंग्लिश में मायना कहते हैं। यह मीठा गाना गाती है और बहुत समझदार होती है। यह है बच्चों लव बर्ड, इसे इंग्लिश में लव बर्ड कहते हैं। ये जोड़े में रहते हैं और बहुत प्यारे दिखते हैं। यह है बच्चों मुर्गा, इसे इंग्लिश में रूस्टर कहते हैं। ये सुबह कुकड़ू कूं करता है और खेतों में घूमता है। यह है बच्चों पालतू बिल्ली, इसे इंग्लिश में पेट कैट कहते हैं। ये घर में आराम से रहती है और चूहों से बचाती है। यह है बच्चों घोड़ा, इसे इंग्लिश में हॉर्स कहते हैं। यह तेज दौड़ता है और सवारी के लिए काम आता है। यह है बच्चों बतख, इसे इंग्लिश में डक कहते हैं। यह पानी में तैरती है और क्वैक क्वैक करती है। यह है बच्चों कॉकटेल, इसे इंग्लिश में कॉकटेल कहते हैं। यह प्यारा और रंगीन होता है और सीटी बजाना सीख सकता है।